हेलो दोस्तों, आज हम चॉकलेट से बनाने वाले हैं एलिफेंट। बट एलिफेंट बनाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। एंड फाइनली गाइस, हमारा एलिफेंट बन के तैयार हो चुका है, जो कि दिखने में काफी ज्यादा रियल लग रहा है। ऐसी अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।